चुड़ैल अपने बच्चे के साथ सो रही थी, तभी तूफान आया और उसके बच्चे को उठाकर नदी में फेंक दिया। तभी चंचुनी चिड़िया वहाँ से गुजर रही थी। उसने सोचा कि मैं इसको अपने घर लेके जाती हूँ और वो जाने लगती है। तभी सुबह होती है, चुड़ैल देखती है कि उसका बच्चा नहीं है। फिर वो उसको ढूंढने के लिए जाती है। तब वहाँ पे शियार मिलता है। चुड़ैल पूछती है, मेरे बच्चे को देखा है तुमने शियार? शियार बोलता है, हाँ मैंने देखा, चुनचुनी चिड़िया अपने साथ उसको लेके गई थी, हमने देखा था उसको। उसके घर जाओ, वो उसके घर होगा। तभी वो जाने लगती है। चुड़ैल चुनचुनी के घर पहुंचते तो देखती है कि अब उसका बच्चा रोता हुआ उसके घर में ही था। चुनचुनी मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, तुमने मेरे बच्चे को उठा के यहाँ पे लाया और क्या करने वाली थी मेरे बच्चे के साथ? ऐसा कहने लगती है। तभी चिड़िया बताती है, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने तुम्हारे साथ बच्चे की जान बचाई। नहीं चुनचुनी, मैं तुम्हें मार डालूंगी, मेरे बच्चे को तुम उठा के लाई, शियार ने मुझे बताया। मम्मी मम्मी, इसने कुछ नहीं किया, इसने तो मेरी जान बचाई है। इसे कृपया कुछ मत करो। इसने मेरी जान बचाई है, मैं पानी में था तभी इसने मुझे बचाया। क्या तुम सही कह रहे हो मेरे बच्चे? ठीक है, चुनी चिड़िया कहने लगती है, मैंने आपके बच्चे की जान बचाई। चुड़ैल बोलती है, मांगो, क्या मांगना है तुम्हें? पर मांगने से पहले तुम्हें इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना है।